आसिम ब्लॉग। आसिम अच्छा डिसाइड गाइस, सब्सक्राइब करो चैनल पे गाइस। बहुत सपोर्ट किया आपके भाई को। अभी अपने भाई ने स्टार्ट कर लिया डायरेक्ट बकरा इच्छे अपन स्टार्ट कर रहे गाइस। और मेरे साथ में सुमान शूटिंग कर रहा है। हाँ, इधर सब शूटिंग कर रहे हैं। मैं इसको दिए लो शूटिंग के लिए। सो गाइस अभी हम जा रहे हैं अमो टेलर के पास अपनी मम्मी का कपड़ा लेने, फिर नीचे जितने भी बकरे हैं हम सब दिखाएंगे। चलो बाय गाइस, हम लोग आपको नीचे जाके नीचे गाइस अभी आ चुका हूँ अम्मू टेलर के टेलर के पास आ चुके हैं। हम लोग कपड़े लेके आपको नीचे गाइस। चलो बोल रहे चालू है देखो गाइस। हम लोग कपड़े लेके आ चुके हैं। हम लोग जा रहे हैं नीचे। अभी हम लोग जा रहे हैं नीचे। हम लोग आ गए नीचे गाइस। चालू है सो गाइस अभी हम लोग आ चुके कपड़े लेके आ चुके हैं। अभी हम दिखाएंगे बकरा। बता दे मेरे हाथ में कैमरा, तू ये ले पकड़ ले। ये सब दोस्त लोग के बकरे गाइस देख सकते हैं। ये बहुत गर्म अंडूल है गाइस। ये पे बहुत गरम बकरे तुम लोग देख नहीं सकते। गाइस अभी आ चुके हैं कपड़े लेके अम्मू टेलर के पास। अगर जिसको भी सिलाने का वो मोटे वाले के पास कर जाएंगे हम लोग। फिर हम उसको कल मतलब आंटी हम लोग को बोल रहे थे ब्लॉग में, फिर हम लोग बोलेंगे वो आंटी मेरे से ब्लॉग बना देगा। हम लोग पढ़ा के इसके लिए मिलेंगे बच्ची। और जितने भी वो अंडू दिखाए हम लोग बच्ची सब होगी तो पूरे अंडूल है गाइस। सो गाइस मेरे अभी जितने भी आज रौनक है ना, कल वो रौनक नहीं दिखने वाली है। आज का लास्ट दिन है। आज शानदार था, सभी को मुबारक हो सबको। सो गाइस चलो बाय बाय, अभी ऊपर मिलते हैं। तो गाइस अभी इसमें आ चुके हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं ऊपर। सो गाइस अभी जितने भी बकरे देखने का ना आज देख लो गाइस। अभी देखो हम लोग मैं देख के रहूँगा। इस साथ पे कपड़े देखे आऊँगा मेरी मम्मी के। सो कल अपन कुछ भी नहीं पहनने वाले। कल का सादा आउटफिट रहेगा, वही जो ईद वाला कुर्ता। हाँ अभी जो बैगी वैगी लाए लेना सब, वो फिर अपन कल पहनेंगे। अगर कल पहनूंगा ना आउटफिट दिखाऊंगा गाइस। आज का लास्ट दिन, आज किस सबको देख लो भाई और सब्सक्राइब माशाल्लाह जरूर लिख के जाना। सो गाइस आज हम लोग घुमाने नहीं लेके गए क्योंकि बीएमसी वाले लोग ना उठा के लेके जाते हैं। इसके लिए हम लोग अभी आपको बता नहीं सकते हैं, तो यूट्यूब पे स्ट्राइक लग जाएगा। चलो मिलता हूँ। सो गाइस अभी जा रहे हैं हम बकरा दिखाने। मेरा बकरा पहले भाई दिखा दो। देखो भाई ये इसका बकरा आज गई लास्ट टाइम देख लो। और ये इसका बकरा गाइस। अभी हम लोग ऊपर ही जाने जा रहे हैं। नबील भाई जरा चैनल का नबील भाई जरा चैनल का नाम क्यों बोलो? नबील भैया चैनल का नाम क्या बोले? इसका नाम है नबील भैया। तो गाइस इधर पे अंडुल दिखा। ये देखो छोटा अंडुल है 14,000 का। ये नबील भाई लग ले इससे। ये देखो एक ये बकरा है खस्सी। सो गाइस अभी मेरा बकरा भी दिखाएगा। ये भाई आसिम का दूसरा बकरा है। ये एकदम नया बच्चा है गाइस, व्हाइट आइस। मैं आई बन गया। सुभान बनाना मेरा एडिटर। अबे तेरा गाइस अपना सुभान क्या एडिटर है, दिखा दो जरा सुभान को गाइस। सुभान के भी बकरे भी दिखाएंगे। आ गए। इसका नाम है भाई उमर। ये हिरण चाप है गाइस। और इसका नाम क्या है भाई? इसका नाम नहीं रखे भाई लेकिन। हाँ इसका नाम ये टाइम मुंह में नहीं आया था भाई। इसका नाम है डेविल और इसका नाम है और ये हाँ। और गाइस ये देखो एक बकरा जो फट्टू है। देखो ऐसा एकदम फट्टू और बकरा। अपने और मेरे हम लोग के गोट फार्म का नाम बता रहे अभी गाइस। देखो इन लोग कितने बड़े इसका नाम है इन लोग इतने बड़े आगा हुए। सो गाइस इसका नाम है सुल्तान और नीचा लिखा है बादशाह। और अभी ये सब है नाइस व्लॉगिंग। ये देखो ये गोट फार्म का नाम है। इसके गोट फार्म का नाम है गाइस ये। चलो गाइस कल मिलते हैं। आपको मार